अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं जी फ़याज़ अब्बासी यूट्यूब चैनल। आज का जी व्लॉग शुरू करते हैं मज़े सा। आज घर पे ही हैं, इतवार है, आज संडे का दिन छुट्टी होती है तो बकाया तो काम शाम के सिलसिले में जब चलते रहते हैं। आज सुनसान है गलियों में। और क्या हाल चाल? ये गरीबों की आज ज़िंदगी दिखाते हैं भाई, गरीबों की ज़िंदगी कैसे होती है। ये हमारा एक दोस्त है और ना बस आज संडे है, संडे को छुट्टी होती है उसकी। ये कपड़े शपड़े धो रहे हैं, बस कुछ अपनी तैयारी कर रहे हैं क्या ड्यूटी की। ये देखो, ये कपड़े शपड़े ये नजर आ रहा है कि नहीं, रंग छोड़ा है कि नहीं? ये हमारा दोस्त है। रंग छोड़ा है कि नहीं? नहीं छोड़ा। पक्की बात है। हाँ छोड़ा है यार, नहीं छोड़ा, ये मैल है। मेल ये इसने कपड़े धोए हैं और कह रहे रंग छोड़ते हैं कपड़े। मैं कहा नहीं, मैल है, ये कपड़े रंग नहीं छोड़ते हैं। पानी तो बंद कर दे, क्यों बड़ा गुनाह है पानी ज़ाया करना। ये तुझे पता नहीं? अच्छी गाड़ी होती तो वो गुनाह नहीं है। वो गाड़ियों की अलग बात होती है। रंग छोड़ा ये अब परदेशियों की ज़िंदगी ये होती है, ये परदेशियों के लाइफस्टाइल है। क्या करिए यार, बस कपड़े शपड़े तो ही गुजारा करने लोग हैं। अब तो भाई सो दिया जी। आप क्या कहना चाहेंगे कपड़ों के बारे में? अच्छा, ये कपड़ों के बारे में क्या कहना चाहेंगे? कपड़े यार सबसे मुश्किल काम है, यकीन करो। परदेसी में कपड़े धोना और कपड़े इस्त्री करना, काम कितना भी करो, 18 घंटे करो, नो टेंशन, लेकिन कपड़े धोना मुश्किल है। ये परदेसियों में ये नहीं होना चाहिए था यार। इसलिए कहते हैं ना, बीवियों की इज्जत किया करो। हाँ, बीवियों की इज्जत किया करो। ये कपड़े शपड़े धो के देती हैं और कपड़े शपड़े धो देती हैं, खाना खुना पका देती हैं, फिर भी बेचारे जो और जुलना यार दुए कार उठे ड्राइवर गया सा तो उठे चाबी छोड़ी है, चाबी जाने जुलना साइकिल नहीं। तो देखो ये DHA लाहौर है। सुनसान इतवार संडे ना दिहाड़ा है आज। माशाल्लाह ये फूल देखो, ये नज़ारे देखो माशाल्लाह। इधर देखो माशाल्लाह। ये दुआ ने कार है यार, फिर अच्छा ना लगा बंदा। कैमरे शैमरे लगे होने, फिर वीडियो बनाना चंगा कम नहीं है। ऐसा अपना घर है दुआ। दुआ बंगला है अपना जी, खूबसूरत जी नवा बने जी। माशाल्लाह जी, हरियाली चेक करो ज़रा, माशाल्लाह क्या अल्लाह निशान। देखो जी खूबसूरत का हरा भरा माशाल्लाह। ये देखो जी नवे नवे फूल शुल लाए जरा, ये अंदर वाला ग्राउंड है। ये नज़ारा देखो माशाल्लाह, क्या खूबसूरती है जी। सुभान ये देखो जी माशाल्लाह, क्या खूबसूरत फूल है जी। ये साढ़े बाबा और जी चौकीदार है इधर बनसेरे ने। चाबियाँ जी। और बाबा जी क्या हाल चाल है? ठीक हो? खैर खैरियत है? सब खैर ठीक ठाक फिट फाट? माशाल्लाह देखो जी, ये माशाल्लाह। बूटा जी कितना लिया 10 बाबा जी है? 1500। बहुत ज़्यादा जुल्म की 1500 का बूटा है। माल्टे लगे नाल है? 1500 का बूटा है जी माल्टे का।
यार बस अपना ग्रां ग्रां ही होंदा है। बस शहर वाली जिंदगी जी ना बड़ी मुश्किल है। आलूदगी तो ये वो तो इतने फिर चलो डीएच पे थोड़ा सोहना माहौल है, जरा हरियाली है। बकाया तो बाहर बहुत बुरा आलम है। तो ग्रां ही सुकून जिंदगी सुकून, ना इतना रौला ना रप्पे। इतना बस जरा बस क्या करिए भी, रोजी कमाने परदेस बंदा रोलना फिर। और ये मोटरसाइकिल है जी, इसकी बैटरी जी है ना डेड हुई भी, उसने ज़रा इलाज करने की जरा वो नहीं ना सिस्टम खराब होया। खुल जा सिम सिम ये 2 मिनट में से खोली के ना यार। ये बैटरी नहीं ये तार ही इसने ये इतने सड़ी की कार्बन अच्छी है इन्होंने किया इलाज करने यार। ये कैमरा मैन जरा आगे है ना, आना कर दिया। ये ना इसका ये तार जो है ना इसकी ये कार्बन आ गया इसमें, तो इसको हम नमी करके लगाएंगे। अच्छा तो ये जो है ना कार्बन आ गया अंदर से। सही सही सही। हमारे पास इतने औजार नहीं है, अब इसके ना छुरी के साथ ही काम चलाएंगे। इसके अंदर इसको निकालना है 2 मिनट में। पेचकस भी नहीं है? पेचकस है, पेचकस है भाई के पास। ये भी उस्ताद ठीक कर लेगा। ये भाई यहाँ का चौकीदार भी है और यहाँ का फोरमैन भी है, सारे काम यहाँ करते हैं। ये ना इसके ये ड्राइवर भी है। ये जैसा कि क्रिकेट में कहते हैं ना कि ऑलराउंडर, ये भाई ऐसे ही है, ये बॉलर भी है बैट्समैन भी है। अब इसको काट के यहाँ इसको 12 से 13 साल हो गया और मालिकों का बहुत यकीन है इस पर। इस बैटरी का क्या हाल करेंगे और कैसे ठीक करेंगे। इसको छिल के अब इसके अंदर ना सुराख कर लेंगे। ये हमारे पास 70 मोटरसाइकिल है घर के लिए रखा हुआ है सब लोगों ने। वो कभी दही भले ले आओ, कभी फ्रूट चाट ले आओ, इस तरह चीज़ों के लिए उन्हें गाड़ी रखी हुई है। इसका गर्म वाला जो पॉइंट है ना जी जी वो कार्बन आ गया उसमें। या माशाल्लाह हम इसको सही करेंगे। ये लगा के अब इसके ऊपर ना पेंच लगा देंगे। वाह जबरदस्त। ये भाई पेच लेके आया। अब इसको ये पेंच लगा के इसको इसके साथ थोड़ा इधर करो, ये बस सबको दिखा दिया करो ना कि अगर कल किसी और के बंदे का भी हो जाए तो उसको पता तो चले कि ये कैसा कर लेता है। साइकिल में हो जाता है। अब इसको ऐसे लगा के इसको सही टाइट कर देना। इधर टाइट करने के बाद ना इसी फिर इतना बेट दबाई इसी के ऊपर ठोकी से टपड़े इस तरह मैक ठोकने। सीधा नहीं जाएगा भैया, तो टेढ़ा कर देगा। अब इसके ऊपर वो तो नहीं रखना कि रखना है वो तो अब इसको ना इधर टाइट कर देंगे। ये ना बड़ा सख्त लगता है ना, अपनी जगह बनाएगा तो फिर सही लगेगा। ये देखें आप, ये जो है ना ये काम करने शुरू हो गई है। ओह वाह ये ठीक है ना। अब इसको लगाते हैं तो फिर मजा करते हैं। चल रहे अपने मोटरसाइकिल 70 के पास, तो लास्ट ले आना भाई के पास जा रहा हूँ। हाँ ये 70 मोटरसाइकिल है। ये हमारा वो लेटे काम नहीं कर रहा था तो अब ये भाई ने ठीक करवा दिया। हॉर्न भी सही नहीं बज रहा था, वो बज रहा था वो भी तेज। अभी ठीक करेगा। अच्छा भाई मैकेनिक भी है साथ साथ, ये याद रखना। ये लेटो छोटो का काम भी इसने 4-5 साल किया हुआ है कराची में। तो फिर बस कह रहा था कराची बहुत दूर है तो अभी लाहौर आया हुआ है, DHA में लगा हुआ है फेज 3 में।
ये जो है इधर यहाँ इनके पास 12 से 13 साल हो गया। ये अब दे इसको इधर लगा लेंगे। ये ले चक्कर तेरी स्विच लगाओ ना। मोटरसाइकिल चाबी तेरे पास है। ये भाई ने बैटरी ऑन कर दिया, तेरा हॉर्न बजा लेते, चेक कर लेते। यस ठीक है, ये देखो पहले ये नहीं बज रहा था। अब इसको लगा के तो बस पैक कर दें। अभी ये फिट कर लेते। ये पेट्रोल का उसका हाँ इसको लगा देते हैं। चलो ये आपने देख लिया आप कैसे बैटरी से करते हैं। यहाँ पर अपना व्लॉग का करते हैं अख्ताम। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट्स करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह।